हाय दोस्तों, कैसे हो आप? उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों देख सकते हैं सैमसंग का 21 इंची का ही फ्लैट का पीसीबी है दोस्तों इसमें प्रॉब्लम है कि पार्टी बताया है कि लाइन देने के बाद पटपट करता था, आवाज़ करता था, उसके बाद लाइन आना बंद हो गया दोस्तों। ठीक है, तो दोस्तों हम लोग को पास क्या होता है, ज़्यादा टाइम लगता है तो बोर्ड खोल के लिए जाते हैं, यहाँ बना के फिर कस्टमर में डाल देते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले यहाँ का पीएफ देख सकते हैं, यहाँ का पीएफ जला हुआ है, एक एपीएफ जला हुआ है। ठीक है, और कैप को बाद में चेंज करेंगे, पहले आपको फोल्ड दिखा देते हैं कि कैसे ये आवाज़ करता है। यहाँ देखिए दोस्तों, लाइन बिल नहीं आएगा इसमें। तो दोस्तों ये ऑन हो गया। ऑन होने का कारण क्या था देख लीजिए, अभी हम साफ़ किए हैं हवा मशीन से, तो ये एसटी बनने लगा है दोस्तों। ठीक है, तो दोस्तों इसको हम यहाँ पे एक पीएफ लगा हुआ, इसको बदलेंगे, और इसको यहाँ रहता है 481 रहता है, तो भी दोनों बदलेंगे। मैं आपको दिखाता हूँ। चाहिए तो फिर निकाल लेते हैं, वीडियो लंबा ना बने। देख सकते हैं दोस्तों ये है, इसका नंबर होता है दोस्तों 682 होगा, नंबर जला हुआ है, और 1600 वोल्ट में होता है। तो 682 का मतलब हुआ दोस्तों 6.8 के है, मतलब 68 और 20 6.8 के 1600 वोल्ट में। ठीक है, तो दोस्तों ये लगाएंगे। यहाँ पर दोस्तों 681 पीएफ होता है, यहाँ पर चोरी काले हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ आपको दिख रहा होगा। तो दोस्तों एक कैप बदलेंगे, एक यहाँ देखिए दोस्तों 562 है। ठीक है, 562 का मतलब हो गया 5600 5.6 किलो ओम हो गया। ठीक है, किलो हो गया 1600 वोल्ट में। और इसका जला हुआ था दोस्तों, ये 1600 है। और दोस्तों यहाँ पे ये देख रहे हैं जल के पूरा ख़त्म।